जंग छिड़ चुकी है। साम दाम दंड भेद सब भुला के नजरें सिर्फ लक्ष्य पे गड़ाए रखनी है। कहानी की शुरुआत कैसे होगी इसका मुझे बिल्कुल डर नहीं, लेकिन खत्म कैसे होगी इसका डर है। तलवार किसी पर भी गिर सकती है, शायद मुझ पर भी। आज बहुत मुश्किल है, मैं ये जानता हूं। कल इससे भी मुश्किल होगा, मुझे ये भी पता है, लेकिन परसों बहुत शानदार होने वाला है। तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं और कुछ लोग मनोरंजन भी करवाते हैं।